हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे एक्सपेरिमेंट अड्डा में। हमारे पास एक स्पीकर, इसको पहले बाहर चलाएंगे हम, फिर इसको इस गड्ढे के अंदर दफना के फिर चला के चेक करेंगे। देखते हैं इसकी वॉल्यूम बाहर कितनी आती है, फिर इसको अंदर डालेंगे। तो गाइस, आपने बाहर तो सुन ली इसकी आवाज़। अब इसको अंदर दफना के देखेंगे इसकी बाहर कितनी आवाज़ निकल पाती है। ये हमारा आज का एक्सपेरिमेंट है। तो गाइस, अब इसको दफना रहे हैं, फिर इसको चला के देखेंगे क्या कितना वॉल्यूम आता है इसका। ये एक्सपेरिमेंट है। बाहर तो सभी सुनते हैं, इसको अंदर देखते हैं आज कितना क्या बच पाता है। पूरा एकदम दफनाएंगे फिर चालू करेंगे इसको। एकदम नया स्पीकर है। तो गैस अब इसको चला के देखते हैं। और गैस ये मत सोचना है कि ये भी चला है, ये इसका वाइट बाहर निकला हुआ है, पहले से बता रहे हैं, फिर कमेंट करोगे। तो गैस बहुत धीमी आवाज़ आ रही है इसकी। तो गाइस अब इसको चला के देख रहे हैं ये कितनी आवाज़ आएगी इसकी बाहर। शुरू करते हैं, पूरा आवाज़ करके देखते हैं इसकी। गाइस आवाज़ तो आ रही है लेकिन बहुत धीमी आवाज़ आ रही है। आज देखिए गाइस, आपके आज के वीडियो में आपको मज़ा आया होगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना।